तो दोस्तों, आजकल आप तो जानते हैं सर्दी का टाइम है। सर्दी बहुत ज़ोरों से बढ़ रही है और सभी को अच्छे से सर्दी जुकाम हो रखा है। और इसलिए हम चाहते हैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसा लाएं देसी इलाज। तो आप लोगों से पुरानी खांसी, चाहे जितनी पुरानी खांसी हो, वो आपको लाभ मिलेगा। ये देसी इलाज मेरी दादी माँ मेरे लिए करती थी, मैं अपने बच्चों के लिए करती हूँ और मैं आपके लिए भी लेके आ रही हूँ, जिससे पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाए और आप लोगों को लाभ मिले। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये 150 ग्राम अदरक लिया है और इसको बाज़ार से लाने के बाद में इसको मैंने धुला है अच्छे से और फिर उसके छिकल सारे निकाल दिया है। छिकल निकालने के बाद 2-3 बार ज़रूर धुल लें, जिससे अच्छे से इसकी मिट्टी निकल जाए। मिट्टी अगर लगी रहेगी तो गले में खराश और बनाएगी, इसलिए अच्छे से साफ़ करना है। ये 100 ग्राम मैंने गुड़ लिया है, इसको कट किया है, छोटा छोटा बारीक बारीक करके काट लिया है। आप एक मिक्सी का जार लेंगे और अदरक को बारीक पीसेंगे इसमें। देखिए, अब ये अदरक हमारी बिल्कुल बारीक पीस गई है। इसमें मैंने पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है और इसमें पानी बिल्कुल आप लोग मत डालिए, और ये पानी नहीं डालेंगे तो ज़्यादा दिन तक टिकाऊ रहेगी। अब एक पैन लेंगे, इसमें 1 चम्मच हम घी डालेंगे, थोड़ा सा और डालते हैं। 2 चम्मच मैंने घी इसमें डाला है। अब घी हमारा गर्म हो चुका है, इसमें 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे, जो कि ये खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदा करती है। अब इसमें 1 चम्मच हल्दी डालेंगे। ये अदरक, गैस का फ्लेम धीमा रखेंगे और इसको बराबर चलाते रहेंगे, अच्छे से भूनेंगे। अब अदरक हमारी भून चुकी है, इसको हल्का ब्राउन होने तक भूनें। अब इसमें हम गुड़ ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम धीमा ही रखना है। अब गुड़ हमारा मेल्ट होने लगा है, इसमें हम सीधा नमक डालते हैं, थोड़ा सा। 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, जो कि गले के लिए बहुत फ़ायदा करती है। इसको बराबर चलाते रहिए, वरना गुड़ नीचे लग जाएगा और स्मेल आने लगेगी। इस तरीके से बराबर चलाना है इसको। ये देखिए, गुड़ हमारा अच्छे से पक चुका है। इसमें मैंने पानी बिल्कुल नहीं मिलाया है और आप इसको काफ़ी दिन तक रख के खा सकते हैं। और 1 चम्मच आप शाम को सुबह 2 टाइम लेके खाइए, बिल्कुल खांसी आपके जड़ से चली जाएगी। अब ये हमारी चटनी अच्छे से पक चुकी है, अब इसको हम एक बाउल में निकाल के रखेंगे। देखिए, इसको मैंने एक बाउल में निकाल के रख लिया है और इसको हम 10-15 दिन भी रख के खा सकते हैं। बड़े बूढ़े सभी खा सकते हैं, बच्चों को भी आप खिलाइए, जिससे खांसी अच्छे से दूर हो जाएगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए प्लीज़। थैंक यू।